अभी मेरे पीछे खड़ी है ये मिलिंग मशीन, जिसका प्राइस 4 करोड़ से ऊपर है। ये रोड को उखाड़ फेंकने वाली ऐसी मशीन होती है जो हाईवे में यूज की जाती है। और अगर इसकी एवरेज की बात करें तो ये 30 से 35 लीटर के बीच में प्रति हावर्स इसका एवरेज है। मतलब 1 घंटे में ये 30 से 35 लीटर डीजल खाती है। अभी देखिए ये रोड को स्क्रैप किया जा रहा है कि डीवीएम की लेयर रोड को उखाड़ फेंकती है। डीवीएम की लेयर्स को अभी स्क्रैप करके हाईवा में लोड कर रहा है। चलिए आपको पास से दिखाते हैं ये मशीन कैसे वर्क करती है। ये इसके 4 छोटे छोटे टायर्स हैं। इसमें पानी भरा जाता है क्योंकि जब ये डीवीएम की लेयर को स्क्रैप करे तो पानी की वजह से अच्छे से स्क्रैप कर ले। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये डीवीएम की लेयर को काट के मिलिंग करके ऊपर लोड कर दिया है। देखिए किस प्रकार रोड को उखाड़ फेंक रही है। नीचे आप लोग देख सकते हैं ये डीवीएम की लेयर्स इतनी हार्ड होती है कि इसको स्क्रैप करने में धुएं निकल जाते हैं।